गर्मी का दिन था। प्यास से परेशान गिलहरी इधर उधर पानी ढूंढ रही थी। तभी पेड़ पर बैठा तोता बोला, चिंता मत करो, मेरे पास थोड़ा पानी है। तोता उड़कर पास के घर से पानी लाया और गिलहरी को पिलाया। गिलहरी बोली, तू तो सच्चा दोस्त निकला। तोता मुस्कराया। दोस्ती में सबसे जरूरी है समझ और मदद।